हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक और नए व्लॉग में। तो अभी हम आए हुए हैं चनाना। और इस जो सामने दिख रही है सड़क आपको, ये चनाना बाईपास है। और ये एजेंसी में आए हुए हैं क्योंकि आज बाइक की सर्विस करवानी है। तो दिखाएंगे आपको, बने रहना व्लॉग में। तो बाइक उस साइड वॉशिंग के लिए खड़ी है, तो पीछे की साइड है वो दिखाते हैं आपको। और ये इस साइड भी आप एंट्री कर सकते हो सर्विस के लिए लेते हो तो। और इस साइड बाइक खड़ी हुई है। तो अभी लाइट आ नहीं रही, जब आ जाएगी उसके बाद में सर्विस करवाएंगे। तो वेट करते हैं उसका। तो भाई लाइट आ गई है और अभी ये वॉशिंग करेंगे। तो वॉशिंग करवाते हैं, उसके बाद में सर्विस करवाएंगे। तो वॉशिंग के लिए खोल रहे हैं उनको भाई, और उसके बाद में वॉशिंग करेगा। तो अभी वॉशिंग कर रहा है बाइक की, और उसके बाद में डिटर्जेंट से साफ़ करेगा। तो अभी डिटर्जेंट से साफ़ कर रहा है, और डिटर्जेंट से साफ़ होने के बाद उसको वापस धो के और सूखने के बाद में सर्विस करेंगे अपनी। तो कर देता है भाई, और उसके बाद में दिखाएंगे यहाँ सर्विस कैसे होती है। तो अभी वॉशिंग कंप्लीट हो गई है और अभी लेके जाएंगे इसको सर्विस के लिए। तो देख लीजिए, और ये भाई अपने आप ले आएंगे। अपन चलते हैं अंदर, तो चलिए चलते हैं। तो अभी हम आ गए हैं इसके अंदर, और ये देख लीजिए आप एजेंसी, और यहाँ पर सर्विस करेंगे। तो ये एजेंसी देख लीजिए आप, ये हीरो की एजेंसी है और चन्नाना बाईपास पर है। जिस साइड लोहेली सड़क जाती है खेतड़ी की साइड, उसी रोड पे है। तो देख लीजिए, और अभी लेके आते हैं अपनी बाइक, उसके बाद में दिखाएंगे सर्विस करते हुए। तो भाई लेके आ गया टेस्ट ड्राइव लेके, पहले क्या क्या कमी है इसमें और सर्विस करवाते हैं। तो भाई चढ़ा रहा है इसके ऊपर, और इसके बाद में ये उठाएगा इसको। तो स्टैंड लगा चुका है, और अभी इसको ऊपर कर देगा, और उसके बाद में सर्विस करेंगे। तो बाइक ऊपर किया जा रहा है। और आज एजेंसी काफ़ी खाली खाली है, कोई नहीं तो भीड़ रहती है हमेशा, और आज खाली है। तो भाई अभी सर्विस कर रहे हैं, और आपको दिख रहे होंगे तो सर्विस के लिए 3 लोग लगे हुए हैं। ये आज और ज़्यादा बाइक है नहीं, यही बाइक है। मैं तब से कोई नहीं था, तो सबसे पहले ही मेरा नंबर आ गया। और ये कर रहे हैं, एक फ़िल्टर साफ़ कर रहा है, एक ऑयल डाल रहा है, और एक लेदर चेंज करेगा इसका। ऑयल लेदर बहुत पुराना हो गया है। डालने के बाद लगभग 30-32 हज़ार किलोमीटर बाइक चल गई, लेकिन लेदर डलवाया नहीं। तो अभी लेदर डलवा लेते हैं। तो अभी सर्विस हो गई कंप्लीट, और अभी ये ऑयल दे रहा है ब्रेकों में, और लॉक वगैरह में ऑयल दे देगा। उसके बाद फिर से टेस्ट ड्राइव लेगा, और बैटरी ज़रूर चेक करवाएंगे यार। बैटरी में थोड़ी सी परेशानी है, तो बैटरी दिखाएंगे इसकी, और उसके बाद में चलेंगे। तो अभी बाइक नीचे उतर गई है, और अभी ये टेस्ट ड्राइव लेगा और पॉलिश करेगा। उसके बाद में इससे करवाएंगे बैटरी चेक, नहीं तो ये नहीं करेंगे, करना पड़ता है इनको। तो भाई बैटरी चेक करवाई तो बैटरी डिस थी, और बैटरी को चार्ज करवाने के लिए खोल दिया है। और अभी बैटरी को लगा दिया चार्ज, और बैटरी देख सकते हैं आप साइड में, ये बैटरी अपनी, इसकी फ़ोटो भी खींच ली है, कल ये दिखा के ले लेंगे इनसे। तो अभी इसको बंद कर दिया है, और अभी चलते हैं, बिना बैटरी चलाते हैं बाइक।
भाई बिना बैटरी बिल्कुल सही चल रही है और हॉर्न नहीं बज रहा और इंडिकेटर नहीं चल रहे। और जो पेट्रोल वाली सुई है वो नहीं उठ रही, बाकी सब कुछ सही है। हेडलाइट भी जलेगी, बाकी सब कुछ सही है, लेकिन पेट्रोल वाली सुई नहीं उठ रही दिख रही होगी। तो अभी पेट्रोल डलवा लेते हैं, उसके बाद में चलते हैं। तो अभी हम आ गए हैं पेट्रोल डलवा के। तो अभी हम चलेंगे घर पे। तो ये आपको चनाना का मार्केट दिखाएंगे आगे थोड़ा, और उसके बाद में चलेंगे। तो जाके अपने को कटिंग वगैरह करवानी है, तो इसलिए गांव में चलेंगे अपने नाई के पास, और उसके बाद में कटिंग वगैरह करवाएंगे। तो अभी हम आ गए हैं चनाना बस स्टैंड की साइड। तो ये चनाना का मार्केट देख लीजिए, सामने ही है। तो अभी हम चलेंगे यहाँ से लेफ़्ट, और ये इस साइड सड़क बनाई है नई, तो इसलिए काफ़ी दिनों से इस साइड का रास्ता बंद था, लेकिन अभी खुला हुआ है। और आगे थोड़ा बंद है, लेकिन उसको थोड़ा सा काट दिया है, गाड़ी वगैरह आराम से जा सकती हैं। बस वगैरह जो बड़े साधन हैं वो नहीं निकलेंगे, बाकी सारे जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये भाई यहाँ से आगे सामने से बंद है। तो अब ये देखते हैं गाड़ी वाले कैसे निकालते हैं। जगह तो है लेकिन थोड़ी है, एक टायर नीचे उतरेगा सड़क से थोड़ा सा, और उसके बाद में निकल जाएगी आगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलते हैं। पहले भैया पानी बहुत बढ़ता था, और ये पानी जाता था इस साइड खेत में, तो खेत वालों ने बंद कर दिया, तो ये सारा पानी सड़क पे भरा रहता था हमेशा। तो ये अब भी सड़क बना दिया, अभी अच्छा हो गया काम, और इस से ऊंची कर दिया है। ये साथ में जो दीवार लगा रखी थी, इससे ऊंचा हो गया है। तो अभी पानी जाएगा इस खेत में ही वापस, अभी ऊंचा करना पड़ेगा इसको फिर से दीवार। तो भाई अभी थोड़ी सी वेल्डिंग करवानी है, तो आगे आए हैं। तो ये भी देखो सड़क खोद रखी है, चढ़ाई थी यहाँ पर, तो उसको चढ़ाई को थोड़ा कम कर दिया है, और यहाँ से करवाएंगे अपन। तो ये इनकी दुकान देख लीजिए, और करवाते हैं, और उसके बाद में चलते हैं नाई की दुकान पर कटिंग करवाएंगे। तो भाई इनके पास गैस वेल्डिंग नहीं थी, और अपने को करवानी थी थोड़ी सी गैस वेल्डिंग। तो चलिए चलते हैं। तो अभी हम आ गए हैं नाई की दुकान पर, और अभी कटिंग करवाएंगे। तो अंधेरा काफ़ी हो चुका है, क्योंकि यहाँ पर पहले से बहुत ज़्यादा भीड़ थी। तो अभी करवा लेते हैं, अभी अपना नंबर आया है। अंधेरा तो बहुत काफ़ी हो गया है, शाम के 7 बज गए हैं लगभग। और ये पीछे हमारा नाई है, देख सकते हैं आप। चलिए करवाते हैं कटिंग। तो भाई अपनी कटिंग हो गई, और अंधेरा देख सकते हैं आप। तो अभी चलते हैं घर पर। तो भाई अभी हम चल पड़े हैं, और आज के व्लॉग में बस इतना ही। मिलते हैं किसी नेक्स्ट व्लॉग में। आप कमेंट करके ज़रूर बताना आपको वीडियो कैसा लगा, और चैनल को सब्सक्राइब करना, और साथ में बेल आइकन ज़रूर दबा लेना, और अपने दोस्तों के पास शेयर ज़रूर करना, और कमेंट आज गाड़ नहीं करनी।